आज मेरे पास ATA Pro का एम्पलीफायर हुआ है, देख सकते हैं ATA 65 वाट देता है। और इसका देख सकते हैं यहाँ 2 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और ये जो 12 वोल्ट में भी ये होता है ऑपरेट, जो DC 12 वोल्ट दे सकते हैं इसमें। और इसका प्रॉब्लम मैं दिखाता हूँ। इसका प्रॉब्लम ये है कि साउंड सही तरह से नहीं दे पा रहा है। देख सकते हैं इसी तरह प्रॉब्लम आ रहा है साउंड में। मैं इसे जो खोलने का पार्ट को स्किप कर दिया हूँ कि वीडियो ताकि ज़्यादा लंबा ना हो। और मैं इसमें वोल्टेज चेक करूँगा कि सारे वोल्टेज सही आ रहे हैं कि नहीं। मैं इसी वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। ये तो सही बता रहे हैं। और इसमें तीन चार कारण होते हैं जो ऐसा प्रॉब्लम आता है। देख सकते हैं यहाँ तक तो सही वोल्टेज आ रहा है। मैं इसका DC वोल्टेज चेक कर लूँगा। मेन कारण तो इसका वोल्टेज नहीं आने से ये प्रॉब्लम आता है। जो कैपेसिटर जो लगा हुआ है 2 ठो, ये अगर वीक हो जाने से भी ये प्रॉब्लम आते हैं, या ड्राइवर सेक्शन में वोल्टेज कम हो जाने से भी आते हैं। बट तो सारे सही दिखा रहे हैं। अभी प्रीसेट में भी सही दिखा रहे हैं। और इसका मेन वॉल्यूम भी ये प्रॉब्लम होने से ये जो साउंड प्रॉब्लम आते हैं। मैं ये प्रीसेट को चेंज कर दूंगा। मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया हूँ ताकि ज़्यादा लंबा वीडियो ना बने। मैं इसे मेन सप्लाई खोल देता हूँ और मैं बोर्ड को खोल के प्रीसेट चेंज कर लूँगा। मैं ग्राउंड खोल दिया हूँ और ये 12 वोल्ट का सप्लाई भी खोल देता हूँ जो 7805 में गया है 5 वोल्ट के लिए। और मैं प्रीसेट को खोल कर निकाल देता हूँ और इसके जगह मैं 10K का प्रीसेट लगाऊंगा, क्योंकि मेरे पास तो 1K का प्रीसेट नहीं है, इसीलिए। इसमें भी काम चल जाएंगे, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आएंगे। मैं इसे खोल देता हूँ। देख सकते हैं नया प्रीसेट 10K का प्रीसेट है ये। मैं इसे सेट कर दूंगा और सेट करके सोल्डिंग मार दूंगा अच्छी तरह से। देख सकते हैं सेट कर दिया हूँ। यह सोल्डिंग कर देता हूँ। और अगर आप लोग का वीडियो कुछ भी अगर समझ में नहीं आए तो आप पूछ सकते हैं, मैं बता दूंगा। ये जो 12 वोल्ट का सप्लाई है इसे लगा देता हूँ। और ये ग्राउंड है, इसे भी लगा देता हूँ। ये जो 2 कैपेसिटर है ये 25 वोल्ट 470 UF का है। और इसमें जो चोंगा बजा रहा था कस्टमर जो बोले थे, इसमें ज़्यादा कुछ लोड नहीं दिया था ये। मैं इसका AC पॉइंट जोड़ देता हूँ। जो 2 साइड का पॉइंट है ये प्लस माइनस है और जो बीच का है ये AC पॉइंट है। मैं इसका वोल्टेज भी चेक करूँगा। देख सकते हैं मैं सोल्डिंग मार दिया हूँ। और अगर आप लोग के वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसी तरह नया नया वीडियो आते रहेगा इस चैनल पर। मैं अभी वोल्टेज चेक कर लेता हूँ।
मैं मल्टीमीटर से इसे वोल्टेज सेट कर दूंगा, क्योंकि यहाँ पे 10K का प्रीसेट लगा हुआ है तो ये सेट नहीं है। मैं 1 वोल्ट कर दूंगा, 1 वोल्ट के लगभग कर दूंगा यहाँ पे ड्राइवर वोल्टेज। देख सकते हैं। और मैं इसे वॉल्यूम भी चेंज करूँगा, मेन वॉल्यूम, ताकि अगर कहीं से भी प्रॉब्लम रहेगा तो निकल जाए। देख सकते हैं। मैं इसका आगे का पैनल खोल लेता हूँ। मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड इसलिए करता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, क्योंकि लंबा वीडियो कोई देखना नहीं चाहता है, इसीलिए देखता भी तो ज़्यादा स्किप कर देता है। मैं इसका पैनल खोल दिया हूँ और ये वॉल्यूम खोल देता हूँ। ये मशीन ज़्यादा दिन तो नहीं हुए हैं, क्योंकि देख सकते हैं पूरा नया दिख रहा है। और जो ये मंदिर में यूज होता है, इसमें चोंगा बजाते हैं, कस्टमर बोल रहे थे। मैं सोल्डिंग कर देता हूँ। और ये एम्पलीफायर जो है काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है, ATI प्रो का, पूरा 60 वाट देता है ये 65 वाट। बट आदमी लोग 100 वाट 120 वाट बोलते हैं, लेकिन उतना नहीं देता है ये। मैं इसे सोल्डिंग कर देता हूँ, और सोल्डिंग अच्छा तरह से करेंगे। इसी तरह आप लोग सपोर्ट देते रहे, नया नया वीडियो लाता रहूँगा। मैं इसे फिट कर देता हूँ। मैं दिन में काम करता हूँ और ये वीडियो बना नहीं सकता हूँ, क्योंकि दिन में ज़्यादा शोर होते हैं, इसीलिए मैं भी टेस्ट करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं मैं ब्लूटूथ सेट कर दिया हूँ, साउंड सुन सकते हैं। अगर आप लोग की वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।